क्या तुम भी अपनी वीडियो में पॉपुलर साउंड इफेक्ट्स का यूज करके अपनी वीडियो को एंगेजिंग और इंटरेस्टिंग बनाना चाहते हो? तो ये वीडियो तुम्हारे काम की होने वाली है। इस वीडियो में मैं तुम्हें देने वाला हूँ 20 ऐसे पॉपुलर साउंड इफेक्ट्स जिनका यूज ज्यादातर बड़े क्रिएटर करते हैं। पहले तुम इन साउंड इफेक्ट्स का प्रीव्यू सुन लो, फिर मैं बताता हूँ इन्हें डाउनलोड कैसे करना है। तो ये थे मोस्ट पॉपुलर साउंड इफेक्ट्स जो तुम्हारी वीडियो को अमेजिंग और क्रिएटिव बना सकते हैं। इनको डाउनलोड करने के लिए मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, तुम वहां से जाके इन सारे साउंड इफेक्ट्स को फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। और हाँ, अगर तुम इस वीडियो पर यहाँ तक पहुंच ही गए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आगे और भी फ्री साउंड इफेक्ट्स, वीडियो इफेक्ट्स और एडिटिंग से रिलेटेड वीडियो आने वाले हैं।